एक जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। वह बहुत चालाक थी। एक दिन उसे बहुत भूख लगी, लेकिन शिकार नहीं मिला। तभी उसने देखा, एक चिड़िया पेड़ पर बैठकर दाने चुग रही थी। लोमड़ी बोली, प्यारी चिड़िया, तुम कितनी सुंदर गाना गाती हो। अगर तुम गाना सुनाओगी तो मैं तुम्हें जंगल की रानी बना दूंगी। चिड़िया समझ गई कि लोमड़ी मुझे धोखा देना चाहती है। वह बोली, ठीक है लोमड़ी जी, पहले आप आंखें बंद करो, तभी मैं गाऊंगी। लोमड़ी ने आंखें बंद कर ली। चिड़िया फटाफट उड़कर दूर चली गई और पेड़ से हंसते हुए बोली, लोमड़ी जी, गाने का मजा तो आपने लिया ही नहीं, लेकिन मुझे बेवकूफ भी नहीं बना पाए। लोमड़ी गुस्से से बोली, हाय, आज फिर भूखी रह गई।